हेलो दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूँ नई वीडियो में। दोस्तों, आज मेरे पास ये एम्पलीफायर आया हुआ है। तो इस एम्पलीफायर में क्या कमी है कि इसके अंदर साउंड नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स, अगर आपके एम्पलीफायर में कभी साउंड ना आए या फिर उसका साउंड कम आए या फिर उसका पूरा एम्पलीफायर आपका चालू है लेकिन उसका साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, तो उस प्रॉब्लम को आप लोग अपने घर पे कैसे सही कर सकते हो, वही फ्रेंड्स आपको इस वीडियो में समझाने वाले हैं और साथ ही बताएंगे करके कि किस तरह से अपने घर पे अगर आपके एम्पलीफायर में साउंड नहीं आ रहा तो उसको आप अपने घर पे कैसे सही कर सकते हो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। आप बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा ताकि आप लोग समझ सकें अच्छी तरीके से कि अगर आपके एम्पलीफायर में कोई साउंड ना आए तो उस प्रॉब्लम को आप लोग अपने घर पे कैसे सही कर सकते हो। तो सबसे पहले आप लोगों को ये एम्पलीफायर चेक करके दिखाते हैं कि इसके अंदर साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। इसका ये बटन है, ये लगाता हूँ पावर में और इसे चेक करते हैं उसके बाद कि इसका साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो फिर ये लगाने से पावर के अंदर और इसके अंदर इंडिकेटर चल चुका है और इसका म्यूज़िक कार्ड है, ब्लूटूथ कार्ड, उसके अंदर लाइट आ चुकी है। तो अब इसका वॉल्यूम बढ़ाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने इसका वॉल्यूम बढ़ा दिया है पूरी तरीके से, लेकिन इसके अंदर कुछ भी साउंड नहीं आ रहा, ना कोई हविंग आ रही है इसके अंदर। मतलब देखिए तो बिल्कुल भी साउंड इसके अंदर नहीं आ रहा है। तो अगर फ्रेंड्स आपके एम्पलीफायर में कभी ऐसी समस्या आ जाए तो उसको आप कैसे अपने घर पर सही कर सकते हो, वही फ्रेंड्स आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो आज की वीडियो में हम लोग इसी प्रॉब्लम को सही करेंगे। फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और करते हैं फिर इस प्रॉब्लम को सही कि किस तरह से ये प्रॉब्लम आप लोग अपने घर पे सही कर सकते हो। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपके एम्पलीफायर या फिर आपका जो स्पीकर होता है, म्यूजिक बॉक्स होता है, अगर उसका साउंड ना आए तो उस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे सही कर सकते हो, वही फ्रेंड्स आपको इस वीडियो बताने वाले हैं। तो सबसे पहले करना है आप लोगों को, जिस भी आपके एम्पलीफायर में साउंड नहीं आ रहा है उस एम्पलीफायर को आप लोगों को खोल लेना है। जैसे मैं खोल लेता हूँ, तो ऑफ कर दिया। तो अब इसे खोल लेता हूँ मैं। मैंने इसे खोल दिया है। उसके बाद करना है, इसका जो ऑडियो सर्किट होता है इसके अंदर लगा होता है, जो कि आपके स्पीकर से आवाज़ आती है इससे। तो ऑडियो सर्किट को आपको बाहर निकाल लेना है। तो आप देख सकते हो इसका ऑडियो सर्किट लगा हुआ है। मैं इसको बाहर निकाल लेता हूँ। तो इसका ऑडियो सर्किट मैंने बाहर निकाल लिया है। तो आपका ऐसे अपना जो एम्पलीफायर है उसको ऑडियो सर्किट आपको बाहर निकाल लेना है। ऑडियो सर्किट बाहर निकालने के बाद उसके आपको कनेक्शन चेक करना है कि उसके सारे कनेक्शन सही से लगे हैं कि नहीं लगे, कोई तार उसका टूट ना रहा हो, वो आपको चेक कर लेना है। तो ये इसका आउटपुट का तार है जो कि वॉल्यूम सॉकेट के अंदर आ रहा है। सबसे पहले आप लोग यही चेक करना है। देखते बिल्कुल सही से लग रहा है, इसके अंदर भी सही लग रहा है और इसके अंदर भी सही लग रहा है। उसके बाद करना आप लोगों से पावर की चेक कर लेनी है कि पावर के तार इसके अंदर सही से लग रहे हो। तो पावर के तार डिफरेंस बिल्कुल सही से लग रहे हैं और ये स्पीकर के तार है वही फ्रेंड्स बिल्कुल सही से लगे हुए हैं इसके अंदर। तो इसका मतलब है कि जो किसका कनेक्शन है बिल्कुल सही से हो रहे हैं। उसके बाद क्या क्या चेक करना है आप लोगों को, इसको एक बार ऑन कर लेना है। जैसे ऑन कर लेता हूँ मैं। जैसे ऑन कर लिया है, इंडिकेटर में लाइट आ चुकी है और इसकी जो ब्लूटूथ कार्ड है उसमें भी लाइट आ चुकी है। तो ऑन करने के बाद आपको चिमटी ले लेनी है कोई इस टाइप की। अगर आपको चिमटी ले सकते हो, नहीं तो आप पेचकस भी ले सकते हो। तो मेरे पास चिमटी है तो मैं चिमटी ले रहा हूँ। उसके बाद जो मैन वॉल्यूम होता है ये वाला, उसके बीच में आप लोगों को चिमटी के साथ उसके तीन पिन होती है और तीनों पिनों को मैंने 2 पिन को आपको जॉइंट करना है एक जगह पे। तो इसको जॉइंट करके देखता हूँ कि इसकी वजह से कोई साउंड नहीं आता। कि कभी बार क्या होता है आप ये वॉल्यूम ख़राब हो जाता है जिसकी वजह से इसके साउंड नहीं आ पाता है। तो इस वॉल्यूम के ऊपर मैंने पहले से वीडियो बना रखी है। उस वीडियो का लिंक आप लोगों को ऊपर आई बटन में और नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप वहाँ से इस वीडियो को देख सकते हो अगर आपके एम्पलीफायर में कभी ये वॉल्यूम की कमी आ जाए तो इसे जॉइंट करता हूँ और टच कर देखता हूँ इसका साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देख सकते हो फ्रेंड्स, इसे जॉइंट कर लिया मैंने यहाँ से। इसके अभी कोई साउंड नहीं आया है। तो देख सकते हो बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है और वॉल्यूम बिल्कुल फुल है। तो इसका मतलब क्या, ये वॉल्यूम हमारा बिल्कुल सही है और हमारी कमी कहाँ है, इस ऑडियो सर्किट के अंदर कमी है इसकी। एक बार इसको आउटपुट आप लोग चेक कर लेना है, जो कि आपके इस बीटी कार्ड से होकर आउटपुट इसके अंदर आता है, उसको चेक कर लेना है। तो आउटपुट आप कैसे चेक करोगे, इसका कनेक्टर होता है ये वाला। कभी कभी तो फ्रेंड्स कनेक्टर नहीं होता, पीछे तार लगे होते हैं। तो आप पीछे तार चेक कर सकते हो, इसका शोल्ड होते हैं। तो इसके कनेक्टर है, तो कनेक्टर चेक कर लेता हूँ कि लूज तो नहीं है। तो ये देख सकते हो कनेक्टर के तार बिल्कुल सही से लगे हुए हैं। यहाँ भी जॉइंट है, यहाँ भी जॉइंट है और यहाँ से आउटपुट जो आ रहा है वो भी बिल्कुल सही से आ रहा है इसके अंदर। तो इसका मतलब क्या है, इसका आउटपुट भी सही हुआ है और इसका वॉल्यूम भी सही है। तो कमी कहाँ आपके कार्ड में है। फ्रेंड्स, आप लोग इस कार्ड को कैसे सही कर सकते हो, तो अगर आप फ्रेंड्स आपको बाहर तरह से कोई आईसी मिल जाए तो आप इसके अंदर आईसी ला के आईसी चेंज कर सकते हो, जिसके ऊपर हमने पहले से वीडियो बना रखी है। उस वीडियो का लिंक भी आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप वहाँ से उस वीडियो को देख सकते हो और देख के आप जान सकते हो किस तरह से आप लोग इसकी आईसी चेंज कर सकते हो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी आईसी चेंज करने के बाद भी ये प्रॉब्लम सही ना हो तो उसके बाद करना आप लोगों को इस कार्ड को चेंज कर लेना है। तो फ्रेंड्स, ये 8283 का ऑडियो कार्ड है जो कि आप लोग किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पर अगर जाओगे तो वहाँ पर आप लोगों को 35 या 30 रुपये मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स मैं एक कार्ड लेके आ चुका हूँ, तो आप लोग दिखाता हूँ कार्ड। तो देख सकते हो मेरे पास ये कार्ड लेके आया था 8283 का। ये मुझे इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे 30 रुपये मिल गया था। तो ऐसे ही आप लोगों को कार्ड ले लेना है जो कि आप लोगों को किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे 30 या 35 रुपये मिल जाएगा। तो उसके बाद करना है आप लोगों को इस कार्ड की जगह पे आप लोगों को इस कार्ड को लगा लेना है।
जैसे कनेक्शन इसके अंदर हो रहे हैं वैसे कैसे कनेक्शन आप लोग इस कार्ड के अंदर कर लेने हैं। तो इस कार्ड के अंदर कनेक्शन इसके अंदर कर लेता हूँ मैं। सबसे पहले आप लोग कनेक्शन समझा देता हूँ कि इसके कनेक्शन कैसे कैसे होते हैं। जो मेरे डायोड होते हैं ये वाले जो पिन्स होती है, देखते हो ये पिन होती हैं, ये 2 पिन होती हैं जहाँ पे आपके ट्रांसफार्मर के तार लगते हैं, ये 2 पिनों पे। और ये कैप्सूलेटर ये वाला, यहाँ पे आप लोग ये वाली आईसी लगती है, ये वाली कैप्सूलेटर के। क्योंकि आईसी इसलिए लगी होती है कि इस जो हमारे बीटी कार्ड होता है इसको 5 वोल्ट चाहिए होता है और इसके अंदर 12 वोल्ट होते हैं। तो ये 12 वोल्ट को कन्वर्ट करता है 5 वोल्ट के अंदर, और 5 वोल्ट फिर आपके इस ब्लूटूथ कार्ड के अंदर आते हैं। तो इसलिए आईसी लगी होती है। तो इस आईसी आपको यहाँ लगा लेनी है। उसके फिर ऑडियो आउटपुट निकलता है इसके अंदर से, क्योंकि ये वाला तार है इसका ऑडियो आउटपुट का, वो आप लोग यहाँ लगा लेना है इन 2 पिनों पे। आपको डब्ल्यू टाइप का पिन दिख रहा होगा, इस पर लगा लेना है। और आपको जो स्पीकर का तार है वो आप लोगों को एक तार यहाँ लगाना है और एक तार यहाँ लगा लेना है। आप समझ सकते हो ये जो वाइट कंडेंसर का वाइट वर्ड दिख रहा है आपको कंडेंसर पे, जो इसका प्रिंट है, इस पर एक स्पीकर एक तार लगाना और दूसरा तार आपको यहाँ लगा लेना है। तो फ्रेंड्स जल्दी से मैं इसका कनेक्शन कर लेता हूँ। और साथ ही फ्रेंड्स इसके साथ अगर आपको कनेक्शन में कोई समस्या है तो जैसे आपको पुराने जो 22 का ऑडियो कार्ड होता है जैसे कनेक्शन आप लोग के उसके अंदर हो रहे हो वैसे कनेक्शन सेम आप लोगों को नए कार्ड के अंदर कर लेने हैं। तो इसका कनेक्शन जल्दी से कर लेता हूँ। तो सबसे पहले करते ऑफ कर लेता हूँ मैं। जैसे ऑफ कर लिया मैंने, अब एक करके सारे कनेक्शन हटा देता हूँ, उसके फिर इस द्वारा से कनेक्शन करता हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स देख सकते हो मैं इसके सारे कनेक्शन हटा लिए हैं। इसके जितने भी कनेक्शन इसके लग रहे थे वो सारे कनेक्शन मैं निकाल चुका हूँ। तो फ्रेंड्स अब इसके नए वाले कार्ड में इसका कनेक्शन कर रहा हूँ। तो आपको समझाता हूँ कि आपको अगर आपके नए कार्ड में आपको कनेक्शन किस तरह से करने हैं वो आपको समझाते हैं। तो इस कार्ड को मैं साइड कर लेता हूँ। तो सबसे पहले करना आप लोग किसी का कार्ड रख लेना सही से। तो फ्रेंड्स ये सबसे पहले क्या है, ये है इसके स्पीकर का तार। तो आपको स्पीकर का तार कहाँ पर लगाने हैं, आपको स्पीकर तार लगाना है। एक तार आपको यहाँ लगा लेना है इस जगह पे और दूसरा तार आपको यहाँ लगा लेना है। तो यहाँ पे स्पीकर तार लगा लेता हूँ इसके में। आप किसी सोल्डिंग आयरन की हेल्प से तार लगा सकते हो। तो सबसे पहले इसके स्पीकर तार जोड़ते हैं। तो इसके बाद स्पीकर तार मैंने जोड़ दिया इसके अंदर। उसके बाद क्या जोड़ना है आप लोगों को, इसके जो ऑडियो आउटपुट का तार होता है वो आपको लगा लेने हैं। तो आपको ऑडियो आउटपुट के तार कहाँ पे लगाने हैं, आपको एक 2 तार होते हैं, एक तार यहाँ पे लगा लेना है आपको और एक तार आपको यहाँ लगा लेना है। इसको लगा लेता हूँ मैं। जैसे फ्रेंड्स का ऑडियो आउटपुट के तार वो भी लगा चुका हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स आप लोगों के आईसी कनेक्टर आईसी को जोड़ लेना है इसके अंदर। तो आईसी आप लोग किस तरीके से जोड़नी है, जो इसकी पिन्स होती है ये वाले जिसमें ब्लैक तार लगा होता है, वाइट बीच की जो पिन होती है वो आप लोगों का कंडेंसर के वाइट वाले हिस्से पर लगाना है। और इस साइड की पिन होती है जो खाली होती है बिल्कुल, जिस पर कोई तार नहीं होगा, वो आप लोगों को कंडेंसर के एरिया दूसरे वाले हिस्से पर लगा लेना जिस साइड ब्लू होता है। तो इस टाइप से इसे लगा लेता हूँ क्योंकि ये माइनस है और इधर की तरफ प्लस है। तो इस तरीके से आपको लगा लेना है। बाकी आप जैसे उस वाले कार्ड में से आप जैसे आप पुराने वाले कार्ड में से अगर निकालोगे यहाँ से वैसे सेम आप लोगों को देख के इस पर लगा लेना है। इसको जॉइंट कर लेता हूँ जिसकी आईसी है। तो देखते हो फ्रेंड्स आईसी का तार भी जोड़ लिया है। ये फ्रेंड्स 7205 की आईसी है कि इसकी हेल्प से क्या होता है, ये 12 वोल्ट आते हैं आपके जो ऑडियो सर्किट में, वो 5 वोल्ट कन्वर्ट होकर आपके ये ब्लूटूथ कार्ड या फिर म्यूजिक कार्ड में आते हैं, जिससे कि म्यूजिक कार्ड ऑन होता है। कि डायरेक्ट ये अगर 12 वोल्ट चलेगा तो ख़राब हो जाएगा, इसलिए इसके लिए 5 वोल्ट ज़रूरत पड़ती है क्योंकि 5 वोल्ट चलता है, इसलिए इसके लिए आईसी लगी होती है इसके अंदर। उसके बाद करना आप लोगों को इसका ट्रांसफार्मर के तार इसमें लगा लेने हैं जो कि पावर के तार होते हैं। तो ये फ्रेंड ये देखिए 2 पावर के तार है वो आपको इस पर लगा लेने हैं। तो इसका एक तार आप लोग यहाँ पर लगाना है और एक तार आपको यहाँ पर लगाना है। ये 2 पिन दिख रही है इस पर लगाना है एक तार, और ये 2 पिन दिख रही है इस पर लगाना है आपको एक तार। इसको लगा लेते हैं। तो देख सकते हो इसके पूरे कनेक्शन मैंने कर लिया है। इस तरीके से आप लोग इसके पूरे जो आप नया कार्ड लेके आओ 82 का उसको आपको इस तरीके से पूरा कनेक्शन कर लेने हैं। नहीं तो आप सेम टू सेम इस बोर्ड की कॉपी जैसे इस बोर्ड पर आपके पुराना बोर्ड निकले 82 का उस पर जैसे कनेक्शन हो रहे हो वैसे सेम कनेक्शन आप लोगों को नए वाले बोर्ड पर ही कर लेना है। तो आप इस तरीके से पूरे कनेक्शन कर सकते हो। तो फ्रेंड्स अब आप लोग इसे एक बार ऑन करके दिखाते हैं कि अब आप वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा, अब इसका साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। इसे ऑन करते हैं। भाई ये लगा लिया, मैंने इसे ऑन कर लिया है और देखते हो इसका इंडिकेटर जल चुका है और जैसे साउंड भी आ चुका है इसका। तो
देख सकते हो इसका साउंड आ चुका है। इसका मतलब क्या था, हमारा एक पुराना 12 से ऑडियो कार्ड था, ये बिल्कुल ख़राब हो चुका था, मतलब कि डेड हो चुका था, जिसकी वजह से इसका साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा था। तो हमने नया कार्ड इसके लगा दिया है, अब इसका साउंड बिल्कुल सही से आ रहा है। तो अगर फ्रेंड्स आपके एम्पलीफायर में कभी ऐसी समस्या आ जाए जिसके अंदर आपको साउंड बिल्कुल भी ना आए और इसके अंदर इस टाइप का कार्ड लगाओ, तो उस समस्या को आप लोग इस तरीके से सही कर सकते हो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अब जल्दी से फिट कर लेता हूँ और फिट करके आप लोगों को फिर से एक बार चेक करके दिखाता हूँ कि अब सही से वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। इस सारा जो इसका किट है इसको अंदर लगा लेते हैं और इसको बिल्कुल फिट कर देते हैं सही से जैसे पहले था ये। जैसे कि फ्रेंड्स इसको हमने फिट कर लिया सही से। तो फ्रेंड्स अब आप लोगों को एक बार फिर से चेक करके दिखाते हैं कि जो ऑडियो सर्किट हमने इसके अंदर डाला था वो सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इसका साउंड है वो सही से आ रहा है कि नहीं आ रहा है। आपको एक बार फिर से चेक करके दिखाते हैं। तो इसे मैं ऑन कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स इसे मैंने ऑन कर लिया है, तो इसका इंडिकेटर जल चुका है और इसकी डिस्प्ले पे भी लाइट आ चुकी है। तो फ्रेंड्स अब आप लोग इसका साउंड बढ़ा के देखते हैं कि इसका साउंड सही से आ रहा है कि नहीं आ रहा है। भगवान नजर आता है जब देखे तेरी सूरत, जब जब दुनिया में तेरा। तो फ्रेंड्स देख सकते हो इसका साउंड बिल्कुल सही से आ रहा है, अब इसका कोई भी कमी नहीं है। फ्रेंड्स अगर आपके एम्पलीफायर या फिर आपका म्यूजिक स्पीकर होता है, अगर उसके साउंड की प्रॉब्लम आ जाए तो उस प्रॉब्लम को आप लोग इस तरीके से सही कर सकते हो। उसका ऑडियो सर्किट होता है पुराना वाला, उसका अगर वो ख़राब हो चुका है तो उसके आप नया ऑडियो सर्किट डाल के आप उसे बिल्कुल सही कर सकते हो फ्रेंड्स अपने घर पर और काफ़ी कम पैसों के अंदर। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना। उसके साथ फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप लोग हमारी वीडियो कर सकती है। इसके साथ फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा ताकि हम आगे कुछ भी वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हो तो आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो, हम आपको जल्द से जल्द आपके सवाल का जवाब देंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को फेसबुक और इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा। इसके साथ फ्रेंड्स अगर आप किसी समस्या के बारे में हमसे पूछना चाहते हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, हम उसके आपको वीडियो या फिर आपको कमेंट बॉक्स में उसका रिप्लाई देंगे। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही, जल्द मिलता हूँ आपके नए वीडियो के, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।